हवाले से जिन लोगों को डकारें ज़्यादा आती हैं, डकारें ज़्यादा क्यों आती हैं कि उनका लाइफ स्टाइल, वो खाना जब खाते हैं तो खाना बड़ा स्पीडी खाते हैं। ऐसे लोगों को खाना आहिस्ता आहिस्ता और चबा चबा के खाना चाहिए। अच्छा, इसमें पानी का इस्तेमाल करने के लिए आप खाने से पहले पानी नहीं पीते, खाने के दरमियान आप थोड़ा सा पानी पिएंगे और खाना ख़त्म करने के बाद आप उसके बाद आधे घंटे बाद पानी पी सकते हैं। अच्छा, इसमें जब आप जल्दी स्पिन करते हैं तो आप हवा को भी अपने स्टमक के अंदर ले जाते हैं, इसलिए खाना मुंह बंद करके चबा के खाना चाहिए। इसके 2-3 एक्सरसाइज हैं जो आपकी एसिडिटी रिफ्लेक्स जो होती है आपके इसोफेगस में जो एसिड आता है, इसकी वजह से आपको डकारें और जलन और ये सारा आपके फ्लोटिंग होती है, हवा आपकी गट में ट्रैवल करती है, जिसकी वजह से आपको डकारें आती हैं। एक तो आप खाना खाने के बाद आप अपने दोनों पाँव इस तरह करके जोड़ते हैं और उसके बाद इस तरह बैठ जाते हैं वज्रासन में। दोनों घुटने आपके जुड़े रहेंगे, स्पाइन आपकी रहती है बिल्कुल स्ट्रेट। यहाँ पे आप 5 से 7 मिनट का स्टे करते हैं। उसके बाद दूसरी एक्सरसाइज, आप अपने दोनों घुटनों को लेके जाते हैं नी टू चेस्ट। दोनों घुटने जोड़ेंगे, खींचेंगे आप इसको अपने चेस्ट की तरफ, यहाँ पे करेंगे आप इसको लॉक। आपके दोनों टो रहते हैं अपोजिट डायरेक्शन और आपका हेड जाता है आपके घुटनों के साथ। जब आपने इस पोजीशन में रहना है तो आपने 7 ब्रेथ लेने हैं, 7 से 10 सांसें आप इसी पोजीशन में रहते हैं।